गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स सकाल गुरुत्वपूर्ण खबर में पुणी थे आपण मानक स्वागत करछि मोजिद। तो फ्रेंड्स प्रत्येक दिन भली बहुत गुड़े बचा बचा खबर सहित जहाँकि योजना निजुक्ति नुआ नुआ बड़ बड़ घोषणा सहित राजनीति भली गुरुत्वपूर्ण एक खबर भिडियो रही महामारी केते आक्रांत केउ जिलू केते सुस्थ होती संपूर्ण खबर आम यह भिडियो मध्यम रही। तेणु आपण मैंने 2 मिनिट अधिक समय दे यह भिडियो को शेष पर्यंत देखंतु एवं आज दिन खबर जानापी आपन को कौन भिडियो किंबा न्यूज पेपर देखा पड़ोनी से चलतु डेरी नक भिडियो पर नजर पकईवा। नजर पकड़ा पूर्व जदि आम चैनल नुआ हो भिडियो देखुं तो तले दिखाई नाली रंगर सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर पाखर घंटी चिन्ह को देवे ऑल नोटिफिकेशन दबाई दिंतु कारण प्रतिदिन एमती लेटेस्ट अपडेट हेल्पफुल भिडियो सर्वप्रथम पाइबापी आम सह जोड़ हो रही था जहाद्वारा आम जब नुआ भिडियो आणव आपण पाखे पहुँच सर्वप्रथम। नंबर 1 राज्य में 8.5 लाख अधिक छात्र छात्री बीमाभुक्त। राज्य में 8,64,419 हाईस्कल छात्र छात्री बीमाभुक्त। तेबे हाईस्कल छात्र छात्री को बीमाभुक्त कर राज्य सरकार एवं राज्य में मोट 21,28,247 हाईस्कल छात्र छात्री अच्छा एवं छात्र छात्री को बीमाभुक्त करने को स्टूडेंट सेफ्टी इंश्योरेंस स्कीम प्रचलित होइछि। तेबे प्राथमिक उच्च विद्यालय छात्र छात्री 2 टंका आदाय एवं माध्यमिक प्रशिक्षण विद्यालय छात्र छात्री 3 टंका आदाय। तेबे जिला शिक्षा प्रशिक्षण विद्यालय छात्र छात्री 3 टंका आदाय एने गृह में लिखित उत्तर रखिंट विद्यालय गणशिक्षा मंत्री समीर रंजन दास। नंबर 2 आज 8 राज्यर मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री बैठक। देश में महामारी भाइरस संक्रमित मामला 91 लाख पार करिछि। तेबे पर्यंत 91,39,867 जन लोक संक्रमित हो सारी एवं किछि राज्य में महामारी भाइरस मामला पुणी थे बढ़िबारे लागिछि एवं किछि राज्य में महामारी मामला पुणी थे बढ़िबारे लागिछि। एभली परिस्थिति में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज महामारी सबुठारु अधिक प्रभावित 8 राज्यर मुख्यमंत्री सहित बैठक करेंगे। तेबे ही बैठक सकाल 10टार वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग माध्यम हेबो एवं यहाँ पर मध्याह्न 12टा बेले अन्य राज्यर मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री सह जड़ित हेबाकु थिबा गुरुत्वपूर्ण बैठक में सामिल हेबे एवं मिलिथिबा सूचना अनुसार यह बैठक में महामारी वर्तमान स्थितिर समीक्षा एवं महामारी वैक्सीन वितरण रणनीति उपरे चर्चा होई पारे। नंबर 3 डिसेम्बर 1 बदलिब बैंकिंग सहित जड़ित यह सब नियम। चलित वर्ष बहुत किछि परिवर्तन होउछि तेबे बैंकिंग सेक्टर में यह परिलक्षित होउछि। तेबे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया रियल टाइम ग्रास सेटलमेंट को नहीं नियम में परिवर्तन करा जाउछि एवं यहाँ पर 2020 डिसेम्बर 1 तारिख ठारो कैश ट्रांसफर सहित जड़ित किछि नियम बदलिब एवं एथिरे सबुठारु बड़ परिवर्तन होउछि आरटीजीएस। तेबे नुआ नियम एवं 24 घंटा आरटीजीएस सुविधा को लाभ मिलिब एवं आरबीआई एवं व्यवस्था को डिसेम्बर 1 तारिख लागू करिब। तेबे वर्तमान आरटीजीएस सिस्टम मासरे द्वितीय और चतुर्थ शनिवार व्यतीत अन्य कार्य दिवस सकाल 7टारू संध्या 6टा पर्यंत उपलब्ध होता है किंतु एबे 7 दिन जाए 24 घंटा यह सुविधा नि पारिब। नंबर 4 स्कूल फी प्रसंग केते कमिब सत्यपाठ देवाको हाईकोर्ट का निर्देश। महामारी समय घरे स्कूल फी छाड़ करने मामलार शुणाणी करी राज्य सरकार स्पष्टीकरण मागिछंती हाईकोर्ट। तेबे स्कूल फी केते ह्रास करा पारिब जणेबाकू सरकार को निर्देश देछंती हाईकोर्ट एवं ए संपर्कित सत्यपाठ दाखल करने को मध्य सरकार को हाईकोर्ट निर्देश देछंती एवं आसंता डिसेम्बर 2 रे मामलार परवर्ती शुणाणी हेबो। तेबे सूचना योग्य महामारी समय घरे स्कूल फी छाड़ करने निमंते अभिभावक महासंघ पक्षरु हाईकोर्ट में मामला रुजु होइतिला। एपरिक स्कूल गणशिक्षा सचिवों अध्यक्षतार गठित कमिटी हाईकोर्ट में दाखल कर रिपोर्ट विभिन्न स्काबरे 30% पर्यंत स्कूल फी कमाइबा नहीं सुपारिश करा। नंबर 5 ओडिशार चाषी को मोदी सरकार को सहायता। पूर्व सरकार तुलन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सरकार में अन्नदाता हाथ मुठे अधिक मजबूत कराई। तेज विगत 6 वर्ष में ओडिशार चाषी को विभिन्न कृषि योजना तथा डीबीटी जरिए अर्थराशि प्राप्त पारिश्रमिक मूल्य प्रदान फसल बीमा जरिए मोट 60,836.97 कोटी टंका अर्थ प्रदान कराई ट्वीट कर सूचना देते केन्द्रमंत्री धर्मेन्द्र प्रधान। तेबे चलित आर्थिक वर्ष नवेम्बर शेष सुधा प्रधानमंत्री किसान योजना रे राज्यर समस्त योग्य क्षुद्र और मध्यम चाषी उपकृत होइचंदी एवं फसल करने अतिरिक्त सहयोग एवं पारिवारिक भरण पोषण पर 2018-19 ठारू चाषी सीधासलख बैंक खाता को 2,731.87 कोटी टंका प्रदान कराई धर्मेन्द्र प्रधान कहते।
नंबर 6 लगातार चतुर्थ दिन पर बढ़िला पेट्रोल और डीजेल दर भारतीय तेल कंपानी पेट्रोल और डीजेल दाम बढ़ाई जारी रखिंट तेज घड़ी बजार में 48 दिन स्थिरता पर क्रमागत चतुर्थ दिन पर पेट्रोल और डीजेल दाम वृद्धि घटी तेज राजधानी दिल्ली में आज पेट्रोल लिटर पिछा 7 पैसा और डीजेल 8 पैसा वृद्धि होती तेज सोमवार दिल्ली में पेट्रोल 81 टंका 53 पैसा रही बेले डीजेल मूल्य 71 टंका 25 पैसा रही यह पूर्व शनिवार पेट्रोल लिटर पिछा 8 पैसा और डीजेल 19 पैसा वृद्धि घटी तेज सेहीपरि राजधानी भुवनेश्वर आज पेट्रोल दाम लिटर पिछा 7 पैसा वृद्धि घटी राजधानी में गतकाली पेट्रोल लिटर पिछा 82 टंका 6 पैसा रही बेले नवेम्बर 22 यार दाम 81 टंका 13 पैसा रही सेपरि डीजेल दाम 20 पैसा वृद्धि पाई 77 टंका 59 पैसा रही। नंबर 7 माड़ी आसुची आउ एक सामुद्रिक बात्या प्रबल वर्षिब माड़ी आसुची आउ एक सामुद्रिक बात्या तेबे भारत महासागर एवं संलग्न दक्षिण पूर्व बंगोपसागर सृष्टि होता लघुचाप बलय आसंता 24 घंटा मध्य घनीभूत हो बात्यार रूप नेब तेबे 25 तारिख मध्याह्न अपराह्न मध्य पुडुचेरी और तमिलनाडु उपकूल दे अतिक्रम करिब तेबे पाणीपाग केन्द्र पक्षर यह संभाव्य बात्यार नाम निभार रखिथिबा जणा पड़िछि तेबे 25 रु 27 तारिख पर्यंत सुंदरगढ़ केन्द्रापड़ा और भद्रक आदि जिला को छाड़देले राज्यर प्राय समस्त जिले में वर्षा हेब तेबे 26 तारिख में वर्षा बढ़िब एवं अतिरिक्त कोरापुट कलाहांडी बलांगीर मध्यम धरणर वर्षा और गोटे किंवा दुटी स्थान में प्रबल वर्षा हेब तेबे गंजाम गजपति कंधमाल बौद्ध सोनपुर सम्बलपुर ढेंकानाल और अनुगुल जिले में स्वल्प वर्षा किंवा स्थान स्थान में मध्यम धरण वर्षा संभावना रही तेबे एसहित पुरी खोर्धा नयागढ़ कटक केन्दुझर देवगढ़ मयूरभंज और बालेश्वर जिले में हालुका वर्षा होइबारे एवं संभाव्य बात्या जोगु आज शीत कमिब एवं 29 तारिख राज्यर तापमात्रा कमिब किंतु डिसेम्बर 3 तारिख पूर्वर राज्य में विशेष शीत संभावना नहीं बोली डॉक्टर पशुपालक कहते। नंबर 8 राज्य पुणी 17 जनक महामारी मृत्यु राज्य पर दुख खबर राज्य में पुणी 24 घंटा मध्य पुणी 17 जनक महामारी मृत्यु घटी जहाँफल राज्य में मृत्यु संख्या 1657 को वृद्धि पाई एने राज्य सूचना और लोक संपर्क विभाग पक्ष सूचना प्रदान कर तेबे विभाग द्वारा देथिबा सूचना अनुसार मृतक मानक मध्य खोर्धा सुंदरगढ़ जिलार 4 जन लेखा रही बेले सम्बलपुर जिलार 3 जन झारसुगुड़ा बरगढ़ जिलार 2 जन लेखा रही सेहीपरि बलांगीर और केन्द्रापड़ा जिलार जन लेखा प्राण हरिथिबा जणा पड़िछि। नंबर 9 विवाह समारोह में सामिल हो पारे 100 लोक दिन को दिन वृद्धि पाउथबा महामारी मामला को दृष्टि रखी सरकार विवाह और अन्य सामयिक समारोह को सामिल होउथिबा लोकों सीमित संख्या 100 करिथिबा निष्पत्ति नेछि तेबे उत्तर प्रदेश सरकार विवाह समारोह पई नुआ गाइडलाइन जारी करछि तेबे यह अनुसार विवाह समारोह रे केवल 100 लोक सामिल होई पारिबे एवं यह व्यतीत विवाह रे बैंड एवं डीजे उपरे रोक लागिब तेबे नुआ गाइडलाइन मुताबक जदि विवाह मंडप रे क्षमता 100 तेबे सेठारे आयोजित हेउथिबा कार्यक्रम रे केवल 50 लोक सामिल हेबे एवं नुआ नियम उल्लंघन कले मामला रुजु हेब ता सहित विवाह रे वयस्क व्यक्ति रोगों को आमंत्रित कराजिब नाही एवं महामारी प्रोटोकॉल उल्लंघन कले 144 धारा और 188 अनुसार कार्यानुष्ठान हेब। नंबर 10 डिसेम्बर 11 तारिख में आसिब महामारी टीका फाइजर आसंता डिसेम्बर 11 तारिख में आसिब महामारी टीका तेबे एने घोषणा करिछि अमेरिका फाइजर फार्मा कंपनी एवं अमेरिका जरूरीकालीन अधिकारी पाखरे अनुमोदन पर आवेदन कराइछि तेबे जर्मनी बाइनटेक कंपनी सह मिलित भाव फाइजर प्रस्तुत करिथिबा महामारी टीका 95% सफल होइतिबा पूर्व दावी करिथिला एवं यार व्यवहार पर एक आवेदन मध्य होई सारिछि तेबे कंपनीर आवेदन उपरि आसंता डिसेम्बर 10 तारिख में एफडीए वैक्सीन एडवाइजरी कमिटीर बैठक बसिब। नंबर 11 बदलिब दैनंदिन कार्यर समय सीमा चाकरी करुवा व्यक्ति को एणिकी ऑफिस रे अधिक समय अतिबाहित करने को पड़िब तेबे कार्य समय को दिन को 8 घंटा वृद्धि कर 12 घंटा करने को सरकार विचार करुवा जना पड़ी तेबे वास्तव में संसद में कार्य समय को दिन को सर्वाधिक 12 घंटा वृद्धि करने को श्रम मंत्रालय निकट में एक प्रस्ताव देछि एवं वर्तमान समग्र देश में गोटे दिन में सर्वाधिक कार्य समय होछि 8 घंटा। नंबर 12 आसिला एबे गरीब भाग चाषी स्वांशक गोष्ठी के एसएचजी ग्रुप मानक पई बहुत बड़ खबर आसिला एबे गरीब भाग चाषी एसएचजी ग्रुप समस्त बहुत बड़ खबर जैकि आपण मानक पई एक गोटी हेल्प करबो तेबे राज्य में महामारी स्थितिर समीक्षा कहते मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक एवं ये समीक्षा कर से एबे बड़ बड़ घोषणा कहते जहाँकि आपण मानक पई एक गोटी बेस हेल्पफुल रहिबो
तेबे राज्य में महामारी स्थितिर समीक्षा कर मुख्यमंत्री बड़ घोषणा करते राज्यर समस्त कृषक को 50,000 टंका पर्यंत बिना सुधरे टंका देवाई से घोषणा कर सारी जहाँकि आपण मानक बहुत बड़ हेल्पफुल खबर एवं ता सहित समस्त भागचाषी मानक बलराम योजना माध्यम समस्त को कि भागचाषी मानक पुणी ए ऋण मिलवा जाऊँगी एवं आउ स्वयं सहायक गोष्ठी कि एसएचजी ग्रुप मैंने एवं बर्तमान चाहिए आपड़ 3 लाख टंका पर्यंत जरूरीकालीन परिस्थिति बिना सुधरे आपड़ ए 3 लाख टंका पर्यंत लाभ उठे पारे बोली सरकार घोषणा करछन्ती जाकि आपण मानक बहुत बड़ खुशी खबर। नंबर 13 एणिकी कर्मचारी धर्मघट उपरे लागिबो अंकुश एणिकी कर्मचारी धर्मघट उपरे लागिबो अंकुश जदि कौनसी धर्मघट पाई साधारण लोकंक सुरक्षा विपन्न होता हेले आईन अनुଯାୟୀ दंड व्यवस्था हेबो एवं जदि बेन धर्मघट को कहीं प्रोत्साहित करे किंबा ताकु समर्थन करी आर्थिक सहयोग करी सही व्यक्ति को 1 वर्ष जेल सहित 5,000 टंका पर्यंत जरिमाना देवाकू पड़िबो एवं उभय दंडरे मध्य दंडित करा जाई पारिबो एवं जदि कौनसी धर्मघटरे कौनसी कर्मचारी अंशग्रहण करती ताहेले बेआईन अटे एवं अन्य को धर्मघट करबा पई प्रवर्ताइले तांकु विरोध में मध्य श्रृंखलागत कार्यानुष्ठान हेबो। तेबे विधानसभा पारित होइतिबा ओडिशा अत्यावश्यक सेवा संशोधन विधेयक 2020 रे यह व्यवस्था रही। नंबर 14 नूतन शिक्षा नीति रे वेद पुराण एवं आयुर्वेदिक को पुनर्पढ़े छात्र छात्री केंद्र शिक्षा मंत्रालय भारतर प्राचीन ज्ञान प्रणाली तथा वेद पुराण आयुर्वेद इत्यादि पुनर्पढ़ाई चेष्टा करिबो। तेबे केंद्र शिक्षा मंत्रालय विश्वास करे जे यही प्राचीन भारतीय ज्ञान प्रणाली समग्र विश्व में छात्र मानक ज्ञान केन्द्र हो सारी एवं नूतन शिक्षा नीति छात्र मानक यही पुराण ज्ञान विषय अवगत कराइबो। तेबे एने केंद्र शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक नूतन शिक्षा नीति 2020 कार्यकारी करी भारत को विश्वगुरु हेबाकू अनुरोध करिसंती एवं से मध्य छात्र छात्री मानक भारत को आत्मनिर्भरशील करने सहयोग करने आह्वान करिसंती। नंबर 15 बढ़ुची महामारी 4 राज्य को रिपोर्ट तलब कले सुप्रीमकोर्ट महामारी स्थिति नहीं 4 राज्य को रिपोर्ट तलब कले सुप्रीमकोर्ट। तेबे दिल्ली गुजरात महाराष्ट्र और आसाम को नहीं रिपोर्ट प्रदान करने को सुप्रीमकोर्ट निर्देश देते एवं एठारे वर्तमान महामारी स्थिति रोगी चिकित्सा व्यवस्था परिचालन सह स्थिति नियंत्रण लगी कौन सब पदक्षेप ग्रहण कर रिपोर्ट देवाक निर्देशनामा कहुई एवं देश में चलित मास महामारी आक्रांत संख्या वृद्धि पाउछि एवं गत 2 दिन मध्य यह महामारी आक्रांत संख्या अहेतुक भाव वृद्धि पाउछि। तेणु यह सब राज्य को स्टार्टअप रिपोर्ट मागिछन्ति सुप्रीमकोर्ट एवं महामारी परिचालन नहीं एबेठारु प्रस्तुत नहेले डिसेम्बर में स्थिति बिगड़ी जाई पारे बोली सुप्रीमकोर्ट कहिसंती। नंबर 16 एणिकी सारथी पोर्टाल दाखल करें कागजपत्र लर्निंग लाइसेंस पाइबार प्रणाली को सहज करने उद्देश्य राज्य सरकार सारथी पोर्टाल नूतन कागजपत्र दाखल सुविधा आरंभ करते। तेबे आवेदनकारी माने एबे सड़क परिवहन कार्यालय को न जाई सेमानकर कागजपत्र सारथी पोर्टाल सहजरे दाखल करें बोली मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक सूचना दी कहते। तेबे सड़क परिवहन कार्यालय समस्त डॉक्यूमेंट ऑनलाइन अपलोड कर एवं परिवहन कार्यालय घंटा घंटा धरी धाड़ी छिड़ा होगाकू पड़ो ना एवं सारथी पोर्टाल को ब्राउजिंग करी ड्राइविंग लाइसेंस लर्निंग लाइसेंस आदि समस्त डॉक्यूमेंट ऑनलाइन अपलोड कर। नंबर 17 आसिला पीएम किसान योजना को नहीं आय बड़ खबर एवं आसिला पीएम किसान योजना को नहीं आय बड़ खबर। तेबे खूब शीघ्र आर्थिक सहायता बाबद को यह पीएम किसान योजना माध्यम समस्त कि देशर 3 कोटी हिताधिकारी को पुणी ए आर्थिक सहायता बाबद 2,000 टंका लेखाएं पुणी समस्त को मिलवा जाऊँगी। तेणु जो मैंने एपर्यंत से षष्ठ किस्ती बाबद टंका पाईना कि आपंकर पीएम किसान योजना नाम थाई जदि एपर्यंत आपको टंका न मिली तेज आपंकर डॉक्यूमेंट को शीघ्र चेक कर आप निजर डॉक्यूमेंट को करप्शन करनी कहीं डिसेम्बर प्रथम सप्ताह पुणी समस्त हिताधिकारी को टंका मिलवा जाऊँगी।